हेलो बच्चों, तो कैसे हैं आप लोग। एक और नई वीडियो में आप सबका स्वागत है। तो बने रहिए मेरे साथ। देखते हैं आज डॉक्टर सेट का अनबॉक्सिंग होने जा रहा है और साथ में इसमें क्या है, इसमें भी 3 टॉयस हैं। देखते हैं क्या निकलते हैं। इनकी अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं आज हमारे मोटे भाई। तो मोटे भाई, आप तैयार हो अनबॉक्सिंग करने के लिए? हाँ, तैयार हूँ। तो देखते हैं मोटे भाई आज की अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं हमारे, जो बहुत ही खास हैं। तो मोटे भाई, शुरू की जाए अनबॉक्सिंग आज की फिर। करो तो सबसे पहले आप किस चीज़ को दिखाना चाहोगे? इसको। तो चलिए मोटे भाई, उठाइए और दिखाइए हमें। तो बच्चों, इन्होंने उठा लिया है डॉग्स को। तो चलते हैं बच्चों, इनकी अनबॉक्सिंग देखते हैं क्या होता है। तो इन्होंने अनबॉक्सिंग शुरू कर दी है मोटे भाई ने। इसमें क्या निकला? ओफो, इसमें तो डॉगी निकले हैं। तो इन डॉगी को अभी साइड में रख देते हैं। चलिए, इन्होंने एक डॉग निकाल के रख दिया है। अब देखते हैं दूसरे बॉक्स में क्या निकलता है। बहुत बढ़िया है मोटे भाई, इसमें भी निकले हैं एक और डॉगी। तो मोटे भाई, इस डॉगी को भी अब साइड में रख देते हैं अपन। बहुत ही बढ़िया मोटे भाई, इसमें 2 डॉग निकल चुके हैं। तो मोटे भाई, तीसरा देखते हैं इसमें क्या टॉय निकलता है। इसको निकाल के दिखाइए। हाँ जी, चलो मोटे भाई निकालो, इसमें क्या निकलता है देखो। अरे वाह, ये क्या, ये तो डक निकली है मोटे भाई। इसको डक को भी वहीं पर रख देते हैं अपन। बहुत ही बढ़िया मोटे भाई, डक को भी वहाँ रख देते हैं अपन, डॉगी के बगल में। जी हाँ, रख देते हैं। अरे वाह मोटे भाई, ये क्या है, ये जरा देखने दो। ओ वो हो, ये तो डॉक्टर सेट है। तो बच्चों, इसकी भी अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं हमारे मोटे भाई। इसको नीचे रख के एक एक करके अनबॉक्सिंग कीजिए। बहुत बढ़िया मोटे भाई। चलो मोटे भाई, तो फिर हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। इसकी पन्नी हटाइए आप, बिल्कुल हटाइए। हाँ जी। ओफो, इसको साइड में रख देते हैं। चलिए मोटे भाई, इसमें से आप सबसे पहले क्या दिखाना चाहोगे हम लोगों को? इसको सीधा करके दिखाइए मोटे भाई, क्या है ये? अरे वाह, ये तो थर्मामीटर है। चलो मोटे भाई, इसको वहाँ पे रख देते हैं अपन। बहुत बढ़िया मोटे भाई। अब इसमें से चलिए मोटे भाई, अब हमारे बच्चों को आप क्या दिखाना चाहते हो? अरे वाह, ये क्या, ये तो कैंची है। इससे डॉक्टर पट्टी को काटते हैं। चलिए मोटे भाई, इसको अब आप साइड में रख दीजिए। बहुत बढ़िया मोटे भाई। अब इसमें से आप बच्चों को क्या दिखाना चाहोगे? उठाइए। अरे वाह, ये क्या है? ओ, डॉक्टर का जी का चश्मा है ये तो। मोटे भाई, इसको भी हम साइड में रख देते हैं, चश्मा को। बहुत बढ़िया। चलो, इसमें से अब देखते हैं अगला क्या है। चलिए मोटे भाई, अब इसमें से आप क्या दिखाना चाह रहे हो हमारे बच्चों को? इसको सीधा कीजिए मोटे भाई, क्या है ये? अरे वाह, ये तो इंजेक्शन है। इससे तो ये तो इंजेक्शन है। इससे बच्चों को डॉक्टर साहब इंजेक्शन लगाएंगे। चलिए मोटे भाई, इसको भी हम साइड में रख देते हैं। बहुत ही बढ़िया मोटे भाई। अब देखते हैं इसमें से अगला आइटम क्या होता है। बहुत ही बढ़िया मोटे भाई, सारे सामानों को धीरे धीरे दिखाते हुए अब देखते हैं अगला आइटम क्या दिखाना चाह रहे हैं मोटे भाई हमारे बच्चों को। अरे वाह मोटे भाई, ये क्या है? ओफ, ये तो किडनी ट्रे है। इसमें डॉक्टर लोग अपने औजार रखते हैं। चलिए भाई, अब मोटे भाई, इसको भी आप साइड में रख दे। चलिए मोटे भाई, इसको भी हम साइड में रख देते हैं। बहुत ही बढ़िया मोटे भाई। देखते हैं बच्चों अब अगला आइटम क्या होता है। बहुत ही बढ़िया। अब हम देखते हैं, अपने मोटे भाई से बोलते हैं क्या दिखाना चाह रहे हो हमारे बच्चों को। चलिए मोटे भाई, उठाइए, इसमें से क्या आइटम दिखाना चाह रहे हो? अरे वाह, ये तो नर्स हैं। इनको भी हम साइड में रख देते हैं मोटे भाई। चलिए मोटे भाई, इनको साइड में रखते हुए चलिए। बहुत बढ़िया मोटे भाई, नर्स को भी आपने रख दिया साइड में। चलिए अब अगला आइटम की ओर बढ़ते हैं। अब क्या आइटम दिखाने जा रहे हो? अगले आइटम की ओर चलते हुए क्या दिखाना चाह रहे हो मोटे भाई? अब हमारे बच्चों को क्या दिखाने जा रहे हो? चलिए मोटे भाई, उठाइए। ओफो, मोटे भाई तो हमारे डॉक्टर जी बन चुके हैं। उन्होंने तो गले में डाल लिया है आला को। ये तो डॉक्टर नहीं का आला है। बहुत बढ़िया मोटे भाई, आप तो बहुत अच्छे लग रहे हैं मोटे भाई इसमें। बहुत बढ़िया मोटे भाई। अब इसको नीचे निकालने की बारी आ गई तो मोटे भाई, इसको भी साइड में रखने की बारी है मोटे भाई। चलिए, इसको नीचे उतार देते हैं मोटे भाई। बहुत ही बढ़िया मोटे भाई ने अब इसको नीचे उतार लिया है। चलिए मोटे भाई, हमारे बच्चों ने इसको भी देख लिया। अब इसको भी आप नीचे रख दीजिए मोटे भाई। इसको भी साइड में रखते हैं।
बहुत बढ़िया मोटे भाई, आपने तो बहुत अच्छा कमाल दिखा दिया मोटे भाई। चलिए मोटे भाई इसको छोड़ दीजिए अब आप। डॉक्टर सेट में तो काफ़ी सारा सामान निकला है। हमारी नर्स तो बहुत ही सुंदर लग रही हैं, देखिए जरा इन्हें बच्चों। नर्स के गले में तो आला भी डाल दिया है मोटे भाई ने। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। चलिए बच्चों तीसरा अनबॉक्सिंग देखते हैं। इसमें तो बहुत ही सारी मिनी कार्स हैं। चलिए मोटे भाई से रिक्वेस्ट करते हैं कि बच्चों को मोटे भाई एक एक करके सारी कार दिखाई जाएं। अनबॉक्सिंग करने के लिए तैयार हैं हमारे मोटे भाई। तो मोटे भाई तैयार हो आप करने के लिए? तैयार हूँ। चलिए मोटे भाई शुरू करते हैं, एक एक करके निकालना। चलिए मोटे भाई निकालिए, रैपर को खोलिए, शुरू करते हैं। हाँ जी, इसको यहाँ रख देते हैं। एक एक करके सारी कार्स को मोटे भाई दिखाने जा रहे हैं हमारे। निकालिए मोटे भाई की सारी कार। हाँ जी मोटे भाई दिखाने जा रहे हैं हमारे। निकालिए मोटे भाई, दिखाइए बच्चों को कौन सी कार निकाल। ओ वाह, ये तो सुपर कार है, बहुत ही बढ़िया मोटे भाई। ये तो स्पीड वाली कार है। तो इसको अब मोटे भाई हम साइड में रख देते। बहुत ही बढ़िया मोटे भाई, इसको भी हम साइड में रख देते। तो चलिए मोटे भाई इसको भी साइड में रख देंगे हम यहाँ से। बहुत बढ़िया। चलिए मोटे भाई अब हमें अगली कार कौन सी दिखाने जा रहे हैं। निकालिए मोटे भाई। मोटे भाई सारी कार्स को एक एक करके दिखाएंगे हमें। निकालिए मोटे भाई, दिखाइए मोटे भाई बच्चों को। बहुत ही बढ़िया मोटे भाई, बहुत ही बढ़िया। ये तो डोरेमोन वाली कार है, इसको भी हम साइड में रख देते हैं मोटे भाई। चलिए मोटे भाई इसको भी साइड में रख दीजिए अब आप। बहुत बढ़िया। चलिए मोटे भाई तीसरी कार को निकाल के दिखाइए मोटे भाई। एक और कार देखते हैं कौन सी निकलती है इस बार। दिखाइए हमारे बच्चों को। बहुत बढ़िया, ये तो सुपरमैन वाली कार है, बहुत ही बढ़िया। इसको भी मोटे भाई हम साइड में रख देते हैं। और अगला नंबर किसका होता है, चलिए मोटे भाई अगली गाड़ी को भी देखते हैं। इसको भी निकाल के हाथ में रख के दिखाइए मोटे भाई कौन सी। ओ वाह, ये तो स्पाइडरमैन वाली कार है, बहुत ही सुंदर, बहुत ही सुंदर। इसको भी हम अब साइड में रख देते हैं मोटे भाई। चलिए मोटे भाई इसको भी साइड में रख देते हैं। देखिए बच्चों, मोटे भाई ने हमारे सारे सेट को लाइन से एक करके लगा दिया है। बहुत ही बढ़िया तरीके से डेकोरेशन कर दिया है। और ये मोटे भाई का मुझे घर भी नज़र आ रहा है। और उनके पास तो दो सुपर कार्स हैं और 4 मिनी कार्स हैं। हमारे डॉक्टर ने भी यहाँ बैठे हुए हैं। सारे खिलौनों को हमारे मोटे भाई ने बहुत ही अच्छी तरीके से दिखाया है। चलिए देखते हैं मोटे भाई को। बहुत ही बढ़िया मोटे भाई, आपने तो बहुत ही अच्छे से सारे खिलौनों को दिखाया। चलिए मोटे भाई हमारे बच्चों को बाय करके दिखाइए मोटे भाई। बहुत ही बढ़िया मोटे भाई। चलिए बच्चों, अगर भी आप लोगों को बच्चों वीडियो अच्छी लगी तो हमारे वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू दोस्तों।